السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Inshallah we will begin 8th session of Golden Stories of Umar ibn Khattab radiyallahu anhu and we are on page number 97 I'm clear right? Rahmatullahi barakatuh Ji bilkul clear hai Inshallah we will start Let's begin The courtyard of Banu Sa'idah When the companions knew for certain that the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam had indeed died, one of the main duties that rested on their shoulders was choosing a Khalifa, a leader who would guide the Muslim nation based on the teachings of the Quran and the Sunnah. As such, the Ansars gathered in the courtyard of Banu Sa'idah on the very same day on which the Prophet sallallahu alaihi wasallam died, which was Monday, the 12th Rabi'ul Awal, the year 11th after Hijri. The purpose of their meeting was to choose someone among them to be the first Khalif of the Muslim nation. However, they were wrong in doing so, for the Prophet sallallahu alaihi wasallam made it clear that the leader of the Muslim nation should be from the Quraysh. Abhi aisa hua ki jaise hi Nabi sallallahu alaihi wasallam ki wafat hui to sab log jo hain wo jama hue Banu Sa'idah ke courtyard mein aur unhone ye decide karna tha ki kaun next khalifa banega. Lekin Nabi sallallahu alaihi wasallam ne apni hayati mein hi clear kiya hua tha ki jo next leader hoga wo Quraysh mein se honge. So before the Ansar could arrive at a final decision, Abu Bakr radiallahu anhu, Umar bin al-Khattab radiallahu anhu, and Abu Ubaidah bin al-Jarrah radiallahu anhu arrived at the meeting. Umar radiallahu anhu intended to speak first, but Abu Bakr radiallahu anhu silenced him, after which he proceeded to speak himself. Umar radiallahu anhu later said, By Allah, I wanted to speak only because I had prepared a talk that I liked and I feared that Abu Bakr radiallahu anhu would not be able to convey our message in a similar manner. But when Abu Bakr spoke, I realized that the most eloquent of people after the Prophet sallallahu alaihi wasallam was speaking. अंसार जब अपने फाइनल डिसीजन पे पहुंचे उससे पहले तीन लोग वहां पर ज्वाइन हुए एक अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु एक उमर इब्न खत्ताब रदिल्लाहु अन्हु और एक अबू उबैदा बिन अल जर्रा रदिल्लाहु अन्हु वो आए और उमर रदिल्लाहु अन्हु जो है वो बोलना चाह रहे थे बट अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु ने उनको साइलेंस करा दिया और खुद वो बोलना शुरू किए फिर उमर रदिल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैं कहना चाहता था समथिंग दैट आई हैड प्रिपेयर्ड उन्होंने एक अपने लिए स्पीच अच्छी प्रिपेयर की हुई थी और उनको ऐसे लग रहा था कि शायद अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु जो है वो उस तरीके से बोल नहीं पाएंगे या जो सही कंप्लीट मैसेज है वो कन्वे नहीं कर पाएंगे लेकिन फिर अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु को सुनने के बाद वो डिक्लेयर करते हैं कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई बहुत अच्छी तरह से बोल पाता है या बहुत एलोक्वेंट अच्छा स्पीकर या ओरेटर है तो वो अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु है अमंग द थिंग्स अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु सेड टू द अंसार वाज वी आर द लीडर्स एंड यू आर अवर मिनिस्टर्स तो अबू बकर ने जो टॉक दी उसमें से जो चंद बातें वो ऐसी हैं कि वो कहते हैं अंसार्स को मुखातिब होकर कहते हैं कि हम लीडर्स हैं और आप हमारे मिनिस्टर्स हो हुबाब बिन अल मुंदिर रदिल्लाहु अन्हु अ मेंबर ऑफ द अंसार सेड नो बाय अल्लाह वी विल नॉट डू सो दैट इज वी विल नॉट चूज वन ऑफ यू एज अवर लीडर रादर देयर शुड बी अ लीडर फ्रॉम अमंग अस एंड अ लीडर फ्रॉम अमंग यू Abu Bakr radiallahu anhu remained steadfast, replying, "No, we are the leaders, and you are our ministers." अभी जैसे उन्होंने ये पहली बार कहा ना कि हम leaders हैं और आप हमारे ministers हो, तो Hubab bin al-Mundhir radiallahu anhu जो एक ansar थे, तो वो कहते हैं कि "No, by Allah, we will not do so. That is, we will not choose one of you as our leader." यानी वो oppose कर रहे हैं कि हम आप में से, Quraysh में से या मुहाजिर में से लीडर नहीं चूज करेंगे बल्कि हम लोगों में से भी कुछ लीडर हैं और आप में से भी कुछ लीडर हैं फिर अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु जो है वो सेम चीज रिपीट करते हैं कि नहीं हम लीडर हैं और आप मिनिस्टर्स हो आफ्टर विच रदिल्लाहु अन्हु मेंशन द एलिवेटेड स्टेटस ऑफ द कुरैश अमंग द ट्राइब्स ऑफ अरबिया यानी उन्होंने फिर ये जो द रीजन बिहाइंड इट के क्यों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज के लिए स्ट्रेस किया था उसके लिए उन्होंने फिर उनकी एलिवेटेड स्टेटस जो कुरैश का था अरब ट्राइब्स के अंदर उसके बारे में कुछ उनको इन्फॉर्मेशन दी अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु देन सेड सो प्लेज एलिजेंस टू ईदर उमर और अबू उबैदा बट बिफोर एनीवन कुड डू एनीथिंग उमर रदिल्लाहु अन्हु इंटरजेक्टेड रादर वी विल प्लेज एलिजेंस टू यू फॉर यू आर अवर चीफ द बेस्ट पर्सन अमंग अस एंड द मोस्ट बिलवड ऑफ अस टू द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Umar radiallahu anhu immediately took hold of Abu Bakr's hand and pledged allegiance to him. And without any further hesitation, everyone else present at the meeting did the same. Yani, isse pehle ke kuch aur Abu Bakr radiallahu anhu kehte, yani Abu Bakr radiallahu anhu ne ek aur ek statement add kiya ki aap jo hain
अबू उबैदा को या उमर को बैत करेंगे। तो उमर रदिलानो इमीजिएटली बीच में आकर कहते हैं कि नहीं, हम उनके साथ बैत करेंगे जो हमारे बीच में सबसे बिलवर थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और हमारे चीफ हैं, हमारे में बेस्ट पर्सन है। तो इमीजिएटली उमर रदिलानो ने इनिशिएटिव लिया और उन्होंने उनका हाथ पकड़ के उनको बैत की, और उनको देख कर फिर बाकी सारे लोगों ने भी इमीडिएटली विदाउट एनी हेजिटेशन उन्होंने भी एलिजेंस किया। May Allah be pleased with Umar Radhilanu. When voices were raised in anger in the courtyard of Banu Saida, Umar Radhilanu feared that after so many years of unity, Muslims would become divided over the issue of caliphate. He Radhilanu knew that unity could only be achieved if Abu Bakr Radhilanu became Khalifa of the Muslim nation. यानी आपको पता होगा ना कि ये अक्सर होता है कि जब इमीडिएटली कोई लीडर या किंग की डेथ हो जाती है तो हु विल बी द नेक्स्ट सक्सेसर को लेकर, मामला को लेकर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स होने के चांसेस होते हैं। यानी कुछ लोग जो हैं वो रिबेल कर जाएंगे, कुछ लोग जो हैं कमजोर हो जाएंगे, कुछ लोग जो हैं वो कोई पार्टी बदल देंगे। यानी देयर आर लॉट ऑफ चांसेस के कियोस एंड कंफ्यूजन हो। लेकिन उस वक्त पे उमर रदिलानो का जो एक्शन था वो बहुत काम आया, एंड पीपल न्यू एंड ही हिमसेल्फ वॉज फियरिंग कि इतनी मुश्किलों से मुस्लिम्स को यूनाइट किया गया, इतने वॉर्स, इतने गजवात, इतनी दुआएं, इतनी दावा, इतना ज्यादा टीचिंग एंड ट्रेनिंग एंड लर्निंग, इतने टाइम बाद मुस्लिम्स डिफरेंट ट्राइब्स डिफरेंट क्लांस में से इकट्ठा करके उनको लेवल अप करके एक ब्रदरहुड को एक अंडर वन रूफ लाया गया। अब ये एक इंसिडेंट के बाद ये फिर से बिखर जाए, मतलब द एंटायर वर्क विल गेट वेस्टेड। तो ये बहुत नाजुक मोड़ था, बहुत क्रिटिकल था कि ये नेक्स्ट खलीफा कौन बने। और उसमें उमर रदिलानु ने जो स्टेप लिया या जो एक्शंस किए या जो वर्ड्स का इस्तेमाल किया, दैट एक्चुअली हेल्प्ड अ लॉट। और इस वजह से उनकी जो है इंटेलेक्चुअल या उनकी हिकमत जो है हमको नजर आती है। एंड ही हिमसेल्फ न्यू इट कि इस चीज को मेंटेन करने के लिए, इस यूनिटी को मेंटेन करने के लिए बहुत जरूरी है कि इमीजिएट खलीफा जो है वो अबू बकर रदिलानु ही बने। Throughout the peninsula, Arabs recognized the elevated status of the Quraysh, a status that no other tribe enjoyed. So if a leader had been chosen from outside the Quraysh, say from the Ansar, then many tribes in Arabia would have vied against one another for the caliphate, with each tribe thinking that they were more worthy of leading than were the other tribes of the region. Yani agar inko chhod ke koi aur tribe mein se agar leader le liya jata to phir sabke dil mein sawal uthta ki hum kyun nahi. Isiliye कुरैश को एक अलग लेवल पे ले जाकर उनको एलिवेट किया गया और उनमें से सिलेक्ट किया गया ताकि दूसरे जो ट्राइब्स हैं फिर वो ये फील ना कर सके, क्लैशेस ना हो। देयर वाज अ डीप विजडम एंड रीजन बिहाइंड इट। फर्दर मोर इवन अमंग द मुहाजिरून एंड द अंसार इट वाज इंपॉर्टेंट टू चूज द मोस्ट वर्दी मैन फॉर द कैलिफेट। यानी ऐसा कोई न्यूट्रल कैरेक्टर, ऐसा कोई कैरेक्टर जिसके ऊपर कोई भी डाउट्स या कोई भी उंगली ना उठा सके, उस तरीके की एलिवेटेड स्टेटस जो कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, हायरार्की में द बेस्ट आफ्टर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आए, तो उस मियार पे सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स आते थे, वो थे अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु, और अबू बकर के बाद उमर इब्न खत्ताब रदियल्लाहु अन्हु। यानी सुभान अल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयाती में ही ये पूरी ऑर्डर जो बनना था ना वो बन चुका था बाय द इज़्न ऑफ अल्लाह। तो इसीलिए इसके पीछे एक डीप विजडम थी, इसके पीछे एक बहुत न्यूट्रल स्टैंस था ताकि किसी भी तरीके की कोई भी रेवोल्यूशंस या कोई भी अगेंस्ट में कोई मूवमेंट स्टार्ट ना हो और यूनिटी को कोई धक्का ना पहुंचे। The man that Prophet sallallahu alaihi wasallam had prepared for the job, the man whom the Prophet sallallahu alaihi wasallam repeatedly indicated was supposed to have the job. Because of all of these reasons, what Umar radhiyallahu anhu feared most that day was that the Ansar would hasten to pledge allegiance to a man among them. For once people make a pledge to a leader, it is next to impossible to convince them to take back their pledge without division, without disputes and arguments, and perhaps even physical confrontations. Yani ek baar jab unhone apni loyalty, apna allegiance pledge एक लीडर को दे दिया, अगर अंसार्स में ही कोई लीडर होता तो इट वुड हैव बीन वेरी डिफिकल्ट कि उनको वो एलिजेंस छोड़ के फिर दूसरी जगह पे रिटर्न किया जाए। और ये ट्रांसफर और ट्रांजिशन में बहुत ज्यादा डिवीजन, डिस्प्यूट्स, वॉर आर्ग्यूमेंट, फिजिकल कन्फ्रंटेशन भी होने के चांसेस थे। इमेजिन इफ द अंसार हैड प्लेज्ड एलिजेंस टू अ मैन अमंग देम बिफोर अबू बकर रदिल्लाहु एंड उमर रदिल्लाहु वर टू अराइव एट द मीटिंग। यानी ये जो मीटिंग चल रही थी, अगर इसमें अंसार्स ने पहले ही किसी अपने अंसारी में से ही कोई लीडर चूज कर लिए होते बिफोर अबू बकर रदिल्लाहु और उमर रदिल्लाहु अराइव करते, एंड इमेजिन अगर उमर रदिल्लाहु उनसे कहते कि आप अपना प्लेज वापस ले लो, ही रदिल्लाहु सर्टनली वुड
have had a hard time convincing them to do so. Thus, in order to avoid a potential disaster, उमर अदिलानु रश टू प्लेज एलिजेंस टू अबू बकर अदिलानु, यानी उन्होंने इस सब चीज़ों का अंदाज़ा लगा लिया था और इसीलिए इमीडिएटली उन्होंने फिर डिक्लेयर किया अबू बकर अदिलानु के बारे में और फिर इमीडिएटली एक्शन भी लिया. तो देर इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट लेसन फॉर अस कि अगर कोई सही काम या ऐसी कोई मौके की नज़ाकत में कोई एक्शन लेना हो तो उसमें डिले नहीं करना चाहिए. यू इफ़ यू आर राइट, इफ़ यू आर ऑन हक, इफ़ यू आर ट्राइंग टू अवॉइड द फितना, तो आप वो एक्शन बेधड़क इमीजिएटली ले लें. क्योंकि कई बार हम लोग जो है ना सिर्फ प्रोक्रेस्टिनेट कर जाते हैं और फिर हमारे हाथ से मौका निकल जाता है और फिर जो बात जो है वो आसानी से सुलझ सकती थी वो बिगड़ जाती है और फिर बाद में यू लूज द मोमेंटम. हर एक चीज़ जो है वो टाइम सेंसिटिव होती है एंड वी हैव टू बी वेरी वाइज एंड वेरी वेरी इंटेलिजेंट टू हैंडल दिस सिचुएशंस एट द राइट टाइम. जैसे मैंने कहा टाइम सेंसिटिविटी, हर चीज़ की टाइम सेंसिटिविटी है. तो वक्त पे अगर सही चीज़ हो जाए तभी ही यू कैन काउंट योर सेल्फ एज अ सक्सेसफुल पर्सन. लेकिन वक्त निकल जाए और आप सिर्फ सोचते ही रह जाए तो इट डजंट रियली मेक्स एनी डिफरेंस. और हो सकता है कि आपका ये जो सोचना विचारने में ही आप अगर मौका गंवा दें देन यू आर एक्चुअली यू हैव लॉस्ट इट कम्प्लीटली बिकॉज हर चीज़ जो है वो टाइम सेंसिटिव है. Umar Radhiyallahu Anhu rushed to pledge allegiance to Abu Bakr Radhiyallahu Anhu before anyone else could pledge allegiance to another man and to convince the people of the Ansar to pledge obedience to Abu Bakr Radhiyallahu Anhu. Umar Radhiyallahu Anhu said, O people of the Ansar, do you know that the Messenger of Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ordered Abu Bakr Radhiyallahu Anhu to lead the people in the prayer? Then which one of you would be pleased with himself if he were placed ahead of Abu Bakr Radhiyallahu Anhu? The people of the Ansar replied in unison, we seek refuge with Allah from us being placed ahead of Abu Bakr. Without wasting even a second, Umar radhiyallahu anhu then said to Abu Bakr radhiyallahu anhu, extend your hand. Abu Bakr radhiyallahu anhu complied and Umar radhiyallahu anhu pledged allegiance to him. Then everyone present, both from the Muhajirun and Ansars, pledged allegiance to Abu Bakr radhiyallahu anhu. Yani Umar radhiyallahu anhu ne unko phir yaad bhi dilaya ke Ansar, people of Ansar, aapko yaad hoga ki Nabi sallallahu alaihi wasallam ne kisko order diya tha ki wo imamat kare salat ki. तो कहते हैं अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, तो कहते हैं कि आप बताओ कि कौन प्लीज होगा अगर आप जिनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्लेस किया उसके आगे आप कैसे जा सकते हो. तो वो सब ने जो है फिर वी सीक रिफ्यूज अल्लाह के क्या कहते हैं हिफ्ज़ो अमान के अंदर जाने की दुआ की उन्होंने और फिर उन्होंने कहा कि हम नहीं अहेड जाना चाहते अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के आगे. और फिर इमीजिएटली उमर इब्न खत्ताब ने अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को कहा अपना हाथ बढ़ाने के लिए और फिर बैत की और फिर दूसरे भी सारे मुहाजिर और अंसार जो उधर मौजूद थे उन्होंने भी विदाउट एनी डाउट्स इमीजिएटली बैठी. तो दिस शोज हाउ उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु एंड हाउ अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु किस तरीके से किस हिकमत से किस कंपोज्ड माइंड के साथ सिचुएशंस ऑफ क्राइसिस एंड ट्रॉमा को भी मैनेज किया करते थे. जहां पर हम देखते हैं उनके इमोशंस भी फ्लो होते हैं, दे आर वेरी इमोशनल ऑल्सो बिकॉज दे आर नॉर्मल ह्यूमन बींग्स लाइक अस. बट एट द सेम टाइम जो काम करने वाले होते हैं वो भी करते हैं. ओके शबाना ऑल द बेस्ट, may Allah give you success in all your endeavors. वयाकी यार, तो आप जो है क्या कहते हैं उसे कि जिस टाइप का एक्शंस जिस टाइप के वर्ड्स मुनाफिक बिल्कुल नॉट मुनाफिक सॉरी मुआफिक बिल्कुल मुआफिक वर्ड्स जो है वो यूज करते थे और उसका इम्पैक्ट जो मासेस पे पड़ता था उससे जो है लॉट ऑफ डिस्कॉर्ड यानी जहां पर फितना बरपा होने के चांसेस होते थे वो भी खत्म हो जाते थे. तो लीडर्स जो हैं वो इस टाइप के होने चाहिए जो कि फितनाओं को खत्म करें और ब्रदरहुड यूनिटी और अमन को बरकरार करें. अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु अपॉइंट्स उमर रज़ियल्लाहु अन्हु एज हिज सक्सेसर. इट वाज इन द मंथ ऑफ जुमादल आखिर ऑफ द ईयर 13th आफ्टर हिजरी दैट द खलीफा ऑफ द मैसेंजर ऑफ अल्लाह अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु बिकेम सिक विद द इलनेस दैट लेड टू हिज डेथ. अब ये जुमाद अल आखरा की बात है 13th आफ्टर हिजरी में जब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु जो खलीफा थे वो बीमार होने लगे और उनकी जो बीमारी है वो उनको डेथ तक पहुंचाने के सिचुएशन में पहुंच गई थी. हिज कंडीशन क्विकली वर्सन्ड एंड व्हेन इट बिकेम क्लियर दैट द एंड वाज नियर फॉर हिम ही ऑर्डर्ड द पीपल टू गैदर अराउंड हिम. व्हेन दे वर ऑल गैदर्ड बिफोर हिम ही सेड वेरीली As you can clearly see, I have been afflicted with a severe illness and I feel certain that because of the severity of my condition, I will soon die. जैसे ही उनकी हालत बिगड़ने लगी, बहुत ज्यादा बिगड़ने लगी, तो उन्होंने लोगों को अपने पास गैदर किया और फिर उनको कहा कि जैसे आप देख सकते हो कि मुझे बीमारी ने घेर रखा है और बहुत अनकरीब है कि मेरी कंडीशन बिगड़े और मैं जल्द ही मुझे मौत आ जाए. तो अल्लाह
Subhanahu wa ta'ala has released you from the pledge that you have made to me, and my covenant with you, that is my covenant as your Khalifa, has also come to an end. Allah subhanahu wa ta'ala has returned your affair to you, that is your ability to choose a leader among yourself. So appoint yourself over yourself, whosoever, whomsoever you wish. Indeed, if you choose your new leader while I'm still alive, you will be less likely to differ among yourselves after I'm gone. अभी वो कहते हैं कि मैं, क्योंकि जैसे वो अपनी डेथ के करीब जा रहे हैं, तो जो अकद, जो कवेनेंट था, उससे वो रिलीज हो रहे हैं, तो उनके पास अभी नई अकद बनाने की कैपेसिटी अल्लाह ताला ने दे दी है कि उनको अभी अपने लिए एक नया लीडर सिलेक्ट करना है। तो वो कहते हैं अगर मेरी हयाती में ही आप अपना लीडर चूज कर लो तो ये आपके लिए बेटर है। क्यों बेटर है? क्योंकि फिर मरने के बाद फिर कोई डिफरेंसेस नहीं रहेंगे, एंड ही विल बी आल्सो काइंड ऑफ सैटिस्फाइड। इन ऑर्डर टू कंप्लीट द प्रोसेस ऑफ अपॉइंटिंग ए सक्सेसर, अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु टुक अ नंबर ऑफ स्टेप्स। फर्स्ट ही रदिल्लाहु अन्हु कंसल्टेड द मोस्ट एमिनेंट ऑफ द प्रॉफिट्स कंपेनियंस फ्रॉम द मुहाजिरून एंड द अंसार। आफ्टर ही एक्सप्रेस्ड हिज डिजायर दैट दे शुड चूज अ लीडर बिफोर ही डाइड, दे डिस्कस्ड द मैटर अमंग देमसेल्व्स। Whenever a given companion was nominated for the job of Khalifa, he would refuse and suggest someone else in his place. Abhi, pehle sala mashwara within the companions, companions from Muhajirun and Ansar hone laga. Aur jabhi bhi kisi ko bhi choose kiya jata tha, to wo jo hai dusre ko nominate karta tha. Yani aap dekhe, these people, again I say, are not power hungry, are not fame hungry, are not chair hungry. Inko ek position, ek koi एलिवेटेड स्टेटस दुनियावी लिहाज से उसकी तलब नहीं थी। जहां कहीं किसी का भी नॉमिनेशन आता था तो वो किसी अगले का नाम नॉमिनेट कर देता था। सच वॉज द वे ऑफ द प्रोफेट्स कंपेनियंस, ईच ऑफ देम थॉट दैट हिज मुस्लिम ब्रदर वॉज बेटर एंड मोर वर्दी देन ही वॉज। हम लोगों की सोच कैसी होती है? हमारी सोच ऐसी होती है कि आई एम द मोस्ट इंटेलिजेंट, आई एम द मोस्ट डिजर्विंग, मैं सबसे बेस्ट हूँ, मेरे अलावा किसी को नॉलेज नहीं है, मेरे अलावा, मेरे जैसे स्किल्स किसी के पास नहीं है, ये हमारी सोच होती है। लेकिन सहाबास का तरीकाकार क्या था? वो सोचते हैं कि हमारा ब्रदर जो है वो हमसे बेटर है, हम लोग कुछ भी नहीं है। ये उनकी आजिजी, ये उनकी ह्यूमिलिटी, ये उनका हम्बलनेस होता था। एंड सुभान अल्लाह, दिस इज वन ऑफ द बेस्ट क्वालिटीज इफ यू गो टू सी। ना एरोगेंस है, ना प्राइड है, बट माइंड यू दिस इज नॉट समथिंग विच आई से कि अंडर कॉन्फिडेंट, नहीं, अंडर कॉन्फिडेंस नहीं है ये इसमें हम्बलनेस है और ह्यूमिलिटी है। क्योंकि जो लोग अपने आप को कुछ चीज समझते हैं ना, जिनके अंदर आई एटीट्यूड होता है, उन्हीं के अंदर एरोगेंस और प्राइड पाया जाता है। लेकिन अगर आप सोचते हो ना कि मेरी जात कुछ नहीं, आई एम ऑल बिकॉज ऑफ व्हाट अल्लाह हैज ग्रेस्ड मी विद, उसके बाद हम औरों को भी जो है कुछ क्रेडिट देते हैं इन टर्म्स ऑफ कि उनके अंदर भी कोई अच्छी क्वालिटीज हैं। अगर हम सिर्फ आई मी और माई सेल्फ करते रह जाएंगे ना, तो हम भी जो है वो इब्लीस की ही कैटेगरी को बिलोंग करने लगेंगे नौज़बिल्ला। तो हमें जो है ये आई एटीट्यूड को कंट्रोल करते हुए अपने आप को, अपनी हस्ती को जो है वो ग्राउंडेड रखना है। यू डोंट हैव टू फ्लाई टू हाई, अपनी हस्ती को ग्राउंडेड रखते हुए दूसरों को भी मौका देना है, दूसरों को भी हमें एक्नॉलेज करना है। For this reason, the Prophet's companions were unable to arrive at a decision among themselves, and they returned to Abu Bakr radhiyallahu anhu and said to him, "O Khalifa of the Messenger of Allah, your opinion is our opinion. That is, appoint a successor for us." He said, "Then give me some time so that I can see what is best in the view of Allah and what is the best for His religion and His slaves." अभी वो आपस में decide नहीं कर पाए, वो एक दूसरे का नाम ही suggest करते रहे, they didn't arrive at a common decision. फिर वो अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु के पास लौटे और उनसे कहते हैं कि आप ही हमारे लिए कुछ decide करो और next successor को appoint करो। तो अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु भी immediately, फिर he is not coming to a conclusion, वो कहते हैं मुझे थोड़ा time दीजिए, मैं देखता हूँ कि अल्लाह की खातिर या दीन की खातिर और उनके बंदों की खातिर जो बेस्ट है, इंशाल्लाह उस डिसीजन पे पहुंचो। अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु, एज डिड द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिफोर हिम, ऑलवेज कंसल्टेड हिज कंपेनियंस बिफोर मेकिंग एन इंपॉर्टेंट डिसीजन। इन कीपिंग विद दैट पॉलिसी, ही डिस्कस्ड द मैटर विद अ फ्यू एमिनेंट कंपेनियंस। यानी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीकाकार था कि अपने जो खास सहाबाज होते थे उनके साथ वो पर्सनली इंपॉर्टेंट डिसीजन डिस्कस किया करते थे, तो वही पॉलिसी को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने भी अपने खास सहाबाज के साथ कंसल्ट किया। जैसे अब्दुर्रहमान बिन औफ रदिल्लाहु अन्हु, टू हुम ही सेड, टेल मी अबाउट उमर बिन अल खत्ताब। उनसे पूछा कि उमर बिन अल खत्ताब रदिल्लाहु अन्हु के बारे में आपका क्या कहना है। तो फिर उन्होंने कहा कि अब्दुर्रहमान रदिल्लाहु अन्हु रिस्पोंडेड, इन रिगार्ड टू व्हाट यू आर आस्किंग मी अबाउट, यू हैव मोर नॉलेज देन आई डू। वो कहते हैं इस बारे में तो आपको ज्यादा नॉलेज है मुझसे।
फिर अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु सेड इवन सो अब्दुल रहमान रदियल्लाहु अन्हु सेड ही इज बाय अल्लाह बेटर देन व्हाट यू थिंक ऑफ हिम. उन्होंने कितनी अच्छी बात कही, वो कहते हैं कि बाय अल्लाह वो आप जैसा सोचते हैं उससे भी बेहतर है. तो अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु देन समन फॉर उस्मान बिन अफान रदियल्लाहु अन्हु एंड व्हेन ही केम अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु सेड टू हिम टेल मी अबाउट उमर इब्न खत्ताब. उस्मान रदियल्लाहु अन्हु सेड यू नो मोर अबाउट हिम देन एनी ऑफ अस डू. अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु सेड इवन सो ओ अबू अब्दुल्लाह. Uthman said, O Allah, what I know about him is that his secret private life is better than his open public life, and that there is no one among us that is equal to him. यानी आप देखें कितने ब्यूटीफुल वर्ड्स ये लोग यूज करते थे. अभी उस्मान रदियल्लाहु अन्हु से भी उन्होंने पूछा तो उन्होंने पहले तो यही कहा कि आप इनके बारे में हमसे बेहतर जानते हो. फिर उन्होंने इंसिस्ट किया कि नहीं फिर भी आप बताइए. तो वो कहते हैं कि उनकी सीक्रेट और प्राइवेट लाइफ जो है वो उनकी ओपन और पब्लिक लाइफ से बेटर है और हमारे में कोई भी उनके जितना इक्वल नहीं. अब आप सोचिए हम लोग जो है ना वी अनफॉर्चुनेटली डू एग्जैक्टली द ऑपोजिट ऑफ व्हाट सहाबाज यूज्ड टू डू. अब आप देखें ये उमर इब्न खत्ताब रदियल्लाहु अन्हु के बारे में उन्होंने क्या कहा. Somebody else giving an opinion for you, really it is something commendable. और इसमें सच्चाई होती है क्योंकि हम अपने बारे में तो बहुत अच्छी opinion रखते हैं लेकिन दूसरों के बारे में अक्सर हमें सिर्फ negative और बुराइयाँ और weaknesses ही नजर आती हैं. अब आप देखें पहले अब्दुर्रहमान बिन औफ रदियल्लाहु अन्हु ने कहा कि वो अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु को कह रहे हैं कि आपकी सोच से भी बेहतर है. सुभान अल्लाह ब्यूटिफुली ही प्रेस्ड हिम. अभी उस्मान रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि वो अपनी सीक्रेट और प्राइवेट लाइफ में अपनी ओपन और पब्लिक लाइफ से ज़्यादा बेहतर है. हम लोगों का जो जनरल तर्ज अमल होता है कि हम इन फ्रंट ऑफ पीपल इन फ्रंट ऑफ पब्लिक जो ओपन हमारी एक इमेज होती है उसको हम बहुत खूबसूरत लोगों के सामने पेश करते हैं. हम बड़े नेक परहेजगार तकवा वाले और बहुत हम्बल काइंड एंड ब्यूटिफुल हैं. एंड जब हम अकेले में होते हैं तब हम अस्तग़फ़िरुल्लाह लाज़िम बहुत सारे खुराफातें करते हैं जो हम लोगों से छुपाते हैं और वो हमारी असली शक्ल होती है. यानी अब आप देखें कोई बंदा जिसकी सीक्रेट और क्लोज्ड प्राइवेट लाइफ जो है वो उसकी पब्लिक लाइफ से ज़्यादा बेहतर हो. यानी अकेले में आपको कौन देख रहा है, अकेले में कौन आपको प्रेज कर रहा है. देर इज़ ओनली अल्लाह अज़्ज़ व जल एंड यू. अब आई थिंक अज़ान हो रही, वी नीड टू टेक अ ब्रेक हियर. ओके सो फिर जो हम लोग हैं सबके सामने जो हम अपनी एक इमेज प्रोजेक्ट करते हैं वो बहुत अच्छी क्लीन नीट और बहुत पायस वाली इमेज प्रोजेक्ट करते हैं लेकिन हम अकेले में जो होते हैं वो हम अपना असली रूप दिखा रहे होते हैं. और ऑनेस्टली स्पीकिंग जो हम अकेले में होते हैं वो हमारी असल होती है. जो हम लोगों के सामने पोज कर रहे हैं वो हमारा फेक फेज होता है. बिकॉज अकेले में हु इज वॉचिंग यू, हु इज गोइंग टू अकाउंटेबल यू, एंड इट इज़ अल्लाह अज़्ज़ व जल. तो ये लोग जो अकेले में बहुत ज़्यादा खूबसूरत बिहेवियर दिखाते हैं वो एक्चुअली सच्चे और अच्छे लोग होते हैं. तो दैट इज़ व्हाट ही इज़ सेइंग उस्मान रदियल्लाहु अन्हु सेइंग अबाउट उमर इब्न खत्ताब कि वो प्राइवेट और सीक्रेट अपनी लाइफ जो है उनकी वो ओपन और पब्लिक लाइफ से बेहतर है. अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु देन समन्ड फॉर उसैद बिन हुदैर रदियल्लाहु अन्हु एंड व्हेन उसैद केम अबू बकर Radhilanu asked him the same question that he asked Abdul Rahman Radhilanu and Uthman Radhilanu and Usaid Radhilanu said, next to you, he is the best among us. He is happy when happiness is called for and he becomes angry when anger is called for. And that which he keeps secret is better than that which he displays openly. And there is no one that is stronger and better able to take on this responsibility than he is. एक से बढ़कर एक माशाल्लाह ब्यूटीफुल कॉम्प्लीमेंट्स. अभी उसैद रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि आपके बाद अगर कोई बेस्ट है तो वो है. वो जब खुशी का माहौल होता है तो खुश होते हैं, जहाँ पर यानी खुश होना चाहिए तो खुश होते हैं, जहाँ पर जो गुस्से वाली बात है तो वहाँ पर वो गुस्सा होते हैं, और जो वो सीक्रेट रखते हैं वो बेटर है जो वो डिस्प्ले करते हैं. एंड इनसे बेहतर कोई स्ट्रॉन्ग और एबल नहीं है जो इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छी तरह से निभा सके. सिमिलरली अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु कंसल्टेड सैयद बिन ज़ैद रदियल्लाहु अन्हु एंड अ नंबर ऑफ अदर कंपेनियंस फ्रॉम द अंसार एंड मुहाजिरून. द वास्ट मेजॉरिटी ऑफ देम वर ऑफ द सेम ओपिनियन. उमर रदियल्लाहु अन्हु वाज द मोस्ट वर्दी ऑफ द प्रोफेट्स कंपेनियंस टू सक्सीड अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु एज द खलीफा ऑफ द मुस्लिम नेशन. द सोल डिसेंटर इन दिस रिगार्ड वॉज तलहा बिन उबैदुल्लाह रदियल्लाहु अन्हु हु वाज अफ्रेड ऑफ उमर्स हार्शनेस. अभी इन्हीं के बीच में से एक सहाबा तलहा बिन उबैदुल्लाह रदियल्लाहु अन्हु जो है वो थोड़ा सा इस डिसीजन को लेकर थोड़ा सा कंफ्यूज या थोड़ा सा डाउटफुल थे बिकॉज उमर रदियल्लाहु अन्हु बहुत स्टर्न और हार्श थे.
Talha radhiyallahu said to Abu Bakr radhiyallahu, "What will you say to your Lord when he asks you about why you appointed Umar over us, even though you knew all along about his harsh demeanor?" Abu Bakr radhiyallahu said, "Help me sit up." After which he said, "It is by Allah that you are trying to frighten me. Verily, one is truly a loser if one acts regarding your affairs, that is the affairs of Muslim nation, in a wrongful and oppressive manner. In answer to your question, I will say, O Allah, I have appointed over them the best of your people." It is related that Abu Bakr radhiyallahu further justified his decision to appoint Umar radhiyallahu in spite of his harshness by saying, "That is because Umar sees me as being soft, but then when the responsibility of leadership fall upon him, he will abandon much that he is upon now. That is, he will act less harshly than he does now." जैसे ही तलहा बिन उबैदुल्लाह ने रदियल्लाहु ने उनको उमर रदियल्लाहु की हार्शनेस के बारे में बताया, तो अभी अबू बकर रदियल्लाहु क्या कहते हैं? उन्होंने उनसे कहा कि मुझे बिठाओ, उन्होंने उनको हेल्प किया बैठने के लिए। यानी तलहा बिन उबैदुल्लाह रदियल्लाहु स्ट्रॉन्ग वर्ड्स यूज कर रहे हैं कि आप कैसे जस्टिफाई करोगे कि जब आपसे सवाल होगा कि आपने उमर रदियल्लाहु को अपॉइंट किया इन स्पाइट ऑफ, आप जानते हो कि वो हार्श और स्टर्न है, तो अबू बकर रदियल्लाहु इज सेइंग दैट बाय अल्लाह आप मुझे डराने की कोशिश कर रहे हो। कहते हैं, वेरली मैं एक लूजर हूंगा अगर मैं अपने अफेयर्स को सही तरीके से नहीं चला पाया या किसी ऑपरेसिव मैनर में, ऑपरेसिव बिकॉज वो हार्श टर्मिनोलॉजी उन्होंने यूज की, इसलिए वो कह रहे हैं कि डेफिनेटली मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूंगा कि अपने लोगों को या मुस्लिम नेशन को किसी भी ऑपरेशन के हाथ में या रॉन्गफुल हाथ में दूंगा। और कहते हैं, तुम्हारे सवाल का जवाब देना है तो मैं ये कह रहा हूँ कि अल्लाह हैव अपॉइंटेड ओवर देम द बेस्ट ऑफ योर पीपल। यानी ये जो है अल्लाह ने इसका जो है क्रोनोलॉजी बेसिकली बनाई हुई है कि क्या सीक्वेंस आना है, तो अल्लाह ताला विल डेफिनेटली जो है वो बेस्ट लोगों को ही आपके ऊपर मुसल्लत करेंगे। और एक और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट अबू बकर रदियल्लाहु ने उनको बताया कि जब तक कोई बंदा उस हॉट सीट पे नहीं बैठता, यानी जब आप लीडरशिप की सीट पे बैठ जाते हो ना, तो आपके अंदर ऑटोमेटिकली एक मर्सी एंड एक काइंड वाला नजरिया आ जाता है, बिकॉज वंस यू आर इन अ पोजिशन ऑफ फुल अथॉरिटी, तो आप जो है वो हार्श बिहेव नहीं कर सकते। जब जिम्मेदारियां बढ़ती हैं, जब अथॉरिटी बढ़ती हैं, तो उसके बोझों की वजह से आपका हार्शनेस और स्टर्ननेस ऑटोमेटिकली कम हो जाता है। दिस इज ह्यूमन नेचर, सो एंड इट मे नॉट बी ऑलवेज करेक्ट, ऑफकोर्स देर आर एक्सेप्शंस, जिनको अथॉरिटी मिलती है तो वो अपनी अथॉरिटी का नाजायज फायदा भी उठाते हैं और ज्यादा रूड और एरोगेंट हो जाते हैं। बट सिंस वी आर टॉकिंग ऑफ द बेस्ट पीपल अमंग द ह्यूमंस दैट वर बॉर्न एंड विल बी बॉर्न, तो इनका जो तर्ज अमल है उसके अंदर अल्लाह का फियर भी है, उसके अंदर नेकी है, उसके अंदर गुडनेस है, उसके अंदर खैर है, तो अंडर दिस गुड सिचुएशन दिस इज वॉट इज मोस्ट लाइकली टू हैपन, कि जब एक अथॉरिटेटिव पोजीशन पे उमर इब्न खत्ताब बैठेंगे, जब रिस्पॉन्सिबिलिटीज उनके सर पे आएगी तो उनका हार्शनेस और स्टर्ननेस कम हो जाएगा। सो दैट इज व्हाट ही एक्सप्लेन्ड टू तलहा बिन उबैदुल्लाह रदियल्लाहु अन्हु, बिकॉज कई बार डिसीजन के टाइम पे उमर इब्न खत्ताब जो है अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु को कहते थे कि आप सॉफ्ट हो, लेकिन जब ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज उनके सर पे पड़ेगी तो इंशाल्लाह ताला वो भी काफी सॉफ्ट और मर्सीफुल हो जाएंगे। Abu Bakr radhiyallahu then wrote a decree which was to be read both to the Muslims of Medina and the Muslims to live abroad. The following is the text of the decree. Abhi unhone apni ek will banayi likhi aur ye jo will thi ye Muslims Medina ke Muslims aur Muslims out of Medina ke samne padhi jani thi. In the name of Allah the most beneficent the most merciful, this is the final command of Abu Bakr bin Abu Quhafa which he writes as he is exiting this world and entering the world of the hereafter. A time during which a disbeliever comes to believe, an evildoer comes to have faith, and a liar tells the truth. Verily, I appoint over you Umar bin al-Khattab as my successor. So listen to him and obey him. If he acts justly, then that is what I think of him, and that is what I know about him. However, if he changes for the worse, that is, he begins to act unjustly, then for each person is that which he has earned. Goodness is what I wanted, and I do not know anything of the unseen world. He starts with Bismillahirrahmanirrahim, और फिर कहते हैं कि ये final command है Abu Bakr bin Abu Quhafa का, जो वो लिख रहे हैं before वो ये दुनिया exit कर रहे हैं, और
हियर आफ्टर, आखरा में एंटर हो रहे हैं। ये टाइम ऐसा होता है, इस टाइम पे जो है काफिर जो है वो बिलीव ईमान वाला बन जाता है, जो गलत काम करता है वो नेक करने लगता है, जो झूठ बोलता है वो सच बयान करने लगता है। और मैं जो है अपॉइंट कर रहा हूँ उमर बिन अल खत्ताब को इमीडिएट सक्सेसर के तौर पे। तो आप लोगों ने क्या करना है, टू थिंग्स इज आस्किंग देम, टू लिसन टू हिम एंड ओबे हिम, उनकी उनको सुने और उनकी फर्मा बर्दारी करें। और अगर वो अच्छी तरह से आदल के साथ एक्ट करते हैं देन थिंक ऑफ हिम कि इतना यही मैं भी उनके बारे में सोचता था। लेकिन अगर वो बदल जाते हैं और आप लोगों के साथ अदल का मामला नहीं करते हैं तो इन सब का जो भी होगा वो उनका, दैट इज व्हाट हिज अर्निंग इज, यानी वो अल्लाह के सामने अकाउंटेबल होंगे। खैर है जो अबू बकर लोगों के लिए चाहते हैं और गैब के बारे में उनको इल्म नहीं है। तो आप देखें कितना सिंपल एंड बैलेंस्ड काइंड ऑफ टेक्स्ट है अल्हम्दुलिल्लाह। और कुरानिक वर्सेस जो इस रेफरेंस के लिए है वो है सूरह नंबर 26 वर्स 227। आई एम टाइपिंग इट, सूरह 26 वर्स 227। एंड दोज हु डू रॉन्ग विल कम टू नो बाय व्हाट ओवरटर्निंग दे विल बी ओवरटर्न्ड। बेसिकली जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा एंड आखिर में सारा कुछ हिसाब किताब क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। उमर रदिलानु वॉज अबू बकर सोल्यूशन फॉर दिस नेशन। अबू बकर रदिलानु सॉ दैट द वर्ल्ड वॉज कमिंग टू द मुस्लिम्स विद इट्स रिचेज एंड टेम्पटेशंस एंड ही फियर दैट इफ दे एम्ब्रेस दोज टेम्पटेशंस विद ओपन आर्म्स देन दे वुड बी हेडिंग डाउन द पाथ ऑफ डिस्ट्रक्शन। इट इज नॉट अनलाइकली दैट अबू बकर रदिलानु रिमेंबर्ड द सेइंग ऑफ मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वेरिली बाय अल्लाह इट इज नॉट पॉवर्टी दैट आई फियर फॉर यू, रादर आई फियर दैट द वर्ल्ड विल बी गिवन यू इन अबंडेंस जस्ट एज इट वॉज गिवन टू दोज हु केम बिफोर यू, दैट यू विल कम्पीट ओवर इट जस्ट एज दोज बिफोर यू कम्पीटेड ओवर इट एंड दैट इट विल डिस्ट्रॉय यू जस्ट एज इट डिस्ट्रॉयड देम। उमर रदिलानु जो है वो अबू बकर रदिलानु का सोल्यूशन था ये नेशन के लिए, क्योंकि अबू बकर रदिलानु देख रहे थे कि जो ये न्यू वर्ल्ड मुस्लिम्स का हो रहा है उसके अंदर बहुत ज़्यादा टेम्पटेशंस फितना है और वेल्थ का भी हिसाब किताब ज़्यादा है, यानी बहुत ज़्यादा वेल्थ है, बहुत ज़्यादा फितना है। और उनको जो है वो ये खौफ आ रहा था कि ये फितनाओं के अंदर जो है सारे जो हमारा नेशन है वो मुब्तिला ना हो जाए। और बहुत अनलाइकली था कि अबू बकर रदिलानु रिमेंबर द सेइंग ऑफ मैसेंजर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी वो एक हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी जो उनको याद आ रही थी और उनको पता था कि यानी दिस इज समथिंग दैट विल हैपन। सो वो हदीस के वर्ड ऐसे थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मुझे गुरबत की फिक्र या खौफ नहीं है, मुझे जो है ना ये अबंडेंस जो वेल्थ में आएगी ना, जो दुनिया के अंदर जो फितना फैलेगा माल को लेकर, उससे मुझे ज़्यादा फियर है। क्योंकि आप लोग जो है आपस में जंग करोगे, कॉम्पिटिशन करोगे और एक दूसरे के कंपटीशन में आप आगे बढ़ते जाओगे, दुनिया से और अटैच्ड होते जाओगे। और पिछली जो कौमें थी उन्होंने यही किया था और इसी वजह से वो गारत हुई थी और इसी वजह से जो इस दुनिया की चीज़ों के पीछे, माल के पीछे, शोहरत के पीछे भागेगा वो भी डिस्ट्रॉय होगा। तो अगर हम इस पॉइंट के ऊपर ही थोड़ा कंटेम्पलेट करें और सोचें कि आज हम किसके पीछे भाग रहे हैं, वॉट आर वी कम्पीटिंग इन, क्या हम अमल के पीछे भाग रहे हैं, इल्म के पीछे भाग रहे हैं, नेकियों के पीछे भाग रहे हैं, या हमारी दौड़ किसके लिए है। यानी कई बार मैंने काफ़ी सारे लोगों से, यानी जो लोगों को नमाज की पाबंदी नहीं करते, मे अल्लाह गिव हिदायत टू ऑल या मुकल्लब कुलूब सबित कल्बी अला दीनक या रब, लेकिन जो लोग नेकियों की तरफ या कुरान की तरफ नहीं अटैच होते हैं या अल्लाह से रिश्ता अपना नहीं जोड़ते हैं, आप उनसे पूछें कि आप क्यों नहीं नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो वो कहते हैं मुझे टाइम नहीं मिला। तो टाइम क्यों नहीं मिला? टाइम इसलिए नहीं मिला क्योंकि वो जॉब्स कर रहे हैं, क्योंकि वो स्कूल अटेंड कर रहे हैं, क्योंकि वो कॉलेज अटेंड कर रहे हैं, क्योंकि वो किचन में खाना पका रहे हैं, क्योंकि वो कोई भी काम आप पूछ लें उनसे कि उनको टाइम क्यों नहीं मिला। यानी ये कहते हुए सेंटेंस आप सोचें कितना खौफ आना चाहिए कि मुझे अल्लाह के सामने अल्लाह की इबादत करने के लिए, अल्लाह का शुक्र करने के लिए टाइम नहीं मिला। यानी आपने कहाँ पर प्लेस किया है आपका जो एक रिश्ता, आपकी जो खलकत है वो अल्लाह की इबादत के लिए। यू आर हियर फॉर अ पर्पस, दैट इज व्हाट इज मेंशन इन कुरान, अल्लाह ताला हैज क्रिएटेड जिन्न एंड इंस फॉर व्हाट, फॉर अल्लाहज इबादा, एंड देन आई से दैट आई डोंट हैव टाइम फॉर दैट। यानी कौन सी ऐसी एक्टिविटी
मुझे इतनी ज्यादा जरूरी है जो मुझे अल्लाह का शुक्र अदा करने नहीं देती, तो मैं क्या हूँ? देन हु एम आई? आई एम अ कम्प्लीटली डेविएटेड पर्सन, अस्तग़फ़िरुल्लाह अज़ीम अनाउज़ुबिल्लाह, विच मीन्स कि मैं मेरे मकसद से हट गई। तो फिर अगर हम मकसद से हट गए, मैं मेरे रास्ते से हट गई, तो मैं कहाँ जा रही हूँ? विच इज दैट रोड लीडिंग मी टू? टू द रोड ऑफ डिस्ट्रक्शन, वयाउज़ुबिल्लाह, टू द रोड ऑफ गेटिंग डूम्ड। लेकिन आप सोच लें, एंड आई एम श्योर यू मस्ट हैव ऑल्सो कम अक्रॉस सच पीपल इन योर लाइफ, कि या शायद कुछ अपने आप में ही अपना जायजा लें कि कुछ टाइम पहले तक हम भी इसी तरीके से थे कि कुरान पढ़ने का हमारे पास टाइम नहीं है, अस्तग़फ़िरुल्लाह अज़ीम, सलाह के लिए हमारे पास टाइम नहीं है, अल्लाह का जिक्र अस्कार करने के लिए टाइम नहीं है, क्लासेस लेने के लिए टाइम नहीं है, अस्तग़फ़ार करने के लिए टाइम नहीं है। तो जो आपका कोर रिस्पॉन्सिबिलिटी या कोर ड्यूटी है वो छोड़कर आप दुनिया जहान के पीछे भाग रहे हैं, और वो दुनिया जिसको बिल्कुल हकीर समझा गया है, विच हैज़ नो इम्पॉर्टेंस। वी हैव नंबर ऑफ अहदीथ विच एक्सप्लेन्स दुनिया एज अ कारकस, एज द मोस्ट इररेलेवेंट, और कोई उसकी अहमियत नहीं। जो एक नीडल समुंदर में डाली जाए और जो नीडल के ऊपर कतरा आ रहा है, कितना है वो? वो है दुनिया, और समुंदर इज आखरा। सो वॉट आर वी रनिंग आफ्टर? आर रनिंग आफ्टर द ड्रॉप, ड्रॉपलेट इन फैक्ट। सो ये है हम लोगों की सोच और ये है हम लोगों की सिलेक्शन। वी हैव टू सिट एंड थिंक, वॉट आर वी रनिंग फॉर एंड वॉट आर वी कॉम्प्रोमाइजिंग? वी आर कॉम्प्रोमाइजिंग द इटर्निटी फॉर द ड्रॉपलेट। और ये सोचकर हमें अल्लाह से इस्तग़फ़ार करनी है कि अल्लाह ताला हमारे दिल में इस चीज़ की मोहब्बत डाले कि हम लोग अपना दिन का या हमारी ज़िंदगी का बेहतरीन हिस्सा इस चीज़ में लगाएं जिससे अल्लाह अज़्ज़ व जल राज़ी हो जाए, जो हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात में लगाएं, उनकी फरमा बरदारी में लगाएं, क्योंकि हमने अपनी बेहतरीन हिस्सा जो है वो ये ड्रॉपलेट में लगा दिया है, एंड इट इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। और अभी इसीलिए हम कोशिश क्या करेंगे कि हम हमारे दिन का बेहतरीन टाइम, हमारी ज़िंदगी का बेहतरीन टाइम जो है वो इसके पीछे लगाएंगे, और अल्लाह ताला फिर देखें आप, आपके टाइम में, आपकी ज़िंदगी में, आपके रिस्क में किस तरीके की बरकत डाल देंगे। क्योंकि अभी भी आई कीप गेटिंग क्वेरीज एंड क्वेश्चंस के हाउ टू डू इट, हाउ टू मैनेज द टाइम, हाउ कैन वी गो फॉर इट। अभी भी हमारे दिल के अंदर वो कैफियत है कि हम दिल से नहीं कर पा रहे हैं, इबादत हो गई या क्लासेस हो गई या कुरान के साथ अटैचमेंट है, नहीं हो पा रहा है, कहीं ना कहीं कमी पेशी है, और उसका इलाज है अस्तग़फ़ार, उसका इलाज है दुआ के अंदर। तो आप सिंसियरली दुआ करें कि अल्लाह ताला फैसिलिटेट करें आपके लिए, आपके लिए ऐसा माहौल क्रिएट करें कि एवरीथिंग बिकम्स ईजी फॉर यू टू डू दिस। और ये हमारे हाथ में नहीं है, इनफैक्ट हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है, हमारे हाथ में सिर्फ ये है कि हम अपना सर जो है अल्लाह के सामने झुकाएं, दैट इज द ओनली थिंग दैट वी हैव। सो प्लीज कसरत से दुआ करें, अस्तग़फ़ार करें, क्योंकि अगर आप उस लेवल पे पहुंचते हो जहां पर आप दुनिया से अपने आप को डिटैच कर पाते हो, दैट इज द ओनली वे टू डू इट। यानी समटाइम्स आई गिव दिस एग्जाम्पल, इमेजिन योर सेल्फ फ्लोटिंग। जो लोग स्विमिंग करते हैं शायद वो इस चीज को बेहतर समझ पाएंगे। When you are floating, okay, you know the buoyancy of the sea and the water, it will push you up, right? So imagine yourself कि आप back float कर रहे हो, you're just on the surface, आप हाथ पर भी नहीं हिला रहे, you're just floating. Imagine when you put loads of, say, 5 kg, 10 kg के आपने पत्थर अपने हाथ और पैर में बांधे, and then somebody will ask you कि now can you float? It is a very, very difficult task, okay? आपको जो है ना ये मदद जो है ना, फ्लोटिंग वाली मदद, ये अल्लाह की हेल्प से आ सकती है। राइट नाउ हम अपने हाथ से ये माल की मोहब्बत, ये एक्स्ट्रा एडिशनल जिम्मेदारी, ये गैर जरूरी चीजें, दीज आर द स्टोन्स दैट वी आर टाइंग टू आवर सेल्फ। और जब हम ये सब अपने हाथ पैरों में बांध देते हैं ना, देन यू विल सिंक। आप कितना देर हाथ पैर चला के फ्लोट रहेंगे। इट इज वेरी डिफिकल्ट। गेट रिड ऑफ ऑल दिस गैर जरूरी थिंग्स। जो आपका डिटैचमेंट है ना टू द वर्ल्ड, जब आप धीरे धीरे इससे अपने आप को फ्री करेंगे ना, तब आप फ्लोट करेंगे एंड इवेंचुअली आप फ्लाई करेंगे, बिकॉज दैट इज वेयर द पीस एंड ट्रैंक्विलिटी एंड फ्रीडम लाइज। सो एक्सपीरियंस दैट, एंड वंस यू एक्सपीरियंस दैट, व्हेन यू गेट द टेस्ट ऑफ ईमान, देन आप देखेंगे कि एवरीथिंग बिकम्स लाइक अ केक वॉक फॉर यू। फिर आप जो है वो चीज औरों के साथ शेयर करना शुरू करेंगे, फिर आप उसको दावा के शक्ल में आप इंशाल्लाह आगे काम आएंगे। This is what our ultimate goal should be, that obtain the knowledge, get involved in the ibadah and share it with our brethren.
एंड अवर कम्युनिटी. और सिर्फ ये जो गैर जरूरी चीजों के पीछे भाग भाग के ना उसमें बरकत है ना सुकून है, प्लीज अवॉइड इट. अपना अपना एक प्लानर बनाइए और फ्री योर सेल्फ फ्रॉम ऑल द अनवांटेड अननेसेसरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज दैट यू थिंक विल गिव यू सम बेनिफिट. क्योंकि अल्टीमेट पावर लाइज इन द हैंड्स ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल. अल्लाह को प्लीज करने के पीछे लगें और आप देखेंगे कि कितनी बरकत और कितना सुकून आपको मिलेगा इंशाअल्लाह. Fearing that this eventuality, Abu Bakr radhiyallahu anhu prescribed a potent cure, a cure that was embodied both literally and symbolically in the leadership of Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. After all, Umar radhiyallahu anhu was the man to whom the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "O Ibn al-Khattab, by the one who has my soul in his hand, Shaitan has never come across you in a mountain pass, except that he then passes through a mountain pass other than the one through which you are passing." Yani, अबू बकर रदिल्लाहु को अच्छी तरह से ये सारी चीज़ों के बारे में पता था कि जैसे लोग जो हैं वो रिचेस के पीछे और माल के पीछे और दुनिया के पीछे भागेंगे, तो ये सब के लिए जो बेहतरीन क्योर है लिटरली और सिंबलिकली वो उमर इब्न अल खत्ताब की लीडरशिप है. क्योंकि ना उनका जो हार्शनेस या स्टर्ननेस जो है ना वो पॉजिटिवली यूज़ होगा. कहीं ना कहीं आपने देखा होगा कि फियर फैक्टर जो है ना वो प्रेस्ड फियर जो है वो पॉजिटिवली यूज़ होता है. जैसे कि हम लोग As mothers, this is what we use. हम लोग अपने बच्चों को किसी चीज़ से रोक रहे हैं, लेकिन जब हम लोग ये एक सेंटेंस बोलते हैं ना कि बाबा को आने दो मैं रिपोर्ट करती हूँ या अभी मैं बाबा को फ़ोन करती हूँ, वो फियर जो बच्चे के दिल में आता है ना इट इज़ वेरी पॉजिटिव. और ये ज़रूरी है. यानी अगर हम पेरेंट्स को ले लें तो अगर एक उमर इब्न खत्ताब की तरह फादर फैक्टर जो है वो थोड़ा स्ट्रांग हो जाता है तो दूसरी तरफ जो काइंड एंड मर्सीफुल है वो अबू बकर सिद्दीक रदिल्लाहु की शक्ल में मॉम की तरह हो जाता है. तो मॉम एंड डैड जो है वो रोल स्विच करते जाते हैं. कभी एक हार्श होता है कभी एक काइंड होता है. एंड दैट इज हाउ यू हैव टू बैलेंस. दोनों सॉफ्ट या दोनों हार्ड विल नॉट वर्क. यू नीड बोथ द फ्लेवर्स टू गिव अ राइट तरबिया. तो आप देखेंगे कि ये बैलेंस बहुत ज़रूरी है और ये पेरेंट्स के अंदर एज अ पार्ट ऑफ तरबिया होना चाहिए. यू शुड नो वेन टू जगल, यू शुड नो वेन टू बैलेंस. एक गर्म एक नरम और उसके कॉम्बिनेशन के साथ ही फिर वी कैन शेप द किड्स. तो इसी तरीके से जैसे कि अभी हम देख रहे हैं कि जब फितना रिचेस का बढ़ रहा है और जो चीज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसके बारे में आगाह किया था जब वो स्टेज आ रही है. So he is also saying that Umar ibn al-Khattab is the one जिसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि ये वो है जिनसे शैतान भी भागता है. Okay, so the next step Abu Bakr radhiyallahu anhu took was to inform Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu about his decision. फिर उन्होंने finally Umar ibn al-Khattab को अपने decision के बारे में inform किया. And Umar radhiyallahu anhu flatly refused to accept his appointment. अब आप देखें नंबर वन वाली पोजीशन यानी ग्रेड वन वाली पोजीशन ही विल बी ऑन द टॉप. ओके, बट उमर रदिल्लाहु फ्लैटली ही रिफ्यूज्ड टू एक्सेप्ट. अबू बकर रदिल्लाहु थ्रेटन्ड हिम नॉट जस्ट विद हिज वर्ड्स बट विद हिज स्वॉर्ड एज वेल. अब आप देखें उमर इब्न खत्ताब जो रिजेक्ट कर रहे हैं रिफ्यूज कर रहे हैं ये ऑफर को, तो अबू बकर रदिल्लाहु जो है सिर्फ वर्ड्स से उनको धमका नहीं रहे, उनको तलवार से भी धमका रहे हैं. उमर रदिल्लाहु सीइंग नो एस्केप acquiesced accepting the post even though it was the last thing he wanted. अब उन्होंने देख लिया कि उनके पास कोई भी एस्केप नहीं है और उनको मानना ही है, हालांकि this is the last thing that he wanted. Wanting to make sure there would be no confusion regarding his decision, Abu Bakr radhiyallahu anhu stood up before the people and said to them, "Are you pleased with the person that
that I have appointed over you. Verily, I have thought long and hard before making this decision, and I did not appoint a relative to the post. Instead, I appointed over you Umar ibn al-Khattab. So listen to him and obey him. They said, we hear and we obey. तो अभी उमर इब्न खताब अग्री कर गए और कोई कन्फ्यूजन ना रहे तो उन्होंने अपने लोगों के सामने भी जाकर ये अनाउंस किया कि अब आप राजी हो गए क्योंकि मैं आपके ऊपर किसको अपॉइंट कर रहा हूँ. बहुत सोचने के बाद, बहुत डीप और लॉन्ग सोचने के बाद मैंने ये डिसीजन लिया है और मैंने कोई अपना रिश्तेदार नहीं अपॉइंट किया. इंस्टेड मैं उमर इब्न खताब रदियल्लाहु अन्हु को अपॉइंट कर रहा हूँ और आप इनको इनको सुने. You should listen to him और उनकी फरमा बरदारी करें. और उन लोगों ने भी कन्फर्म किया कि जी हम इनकी बात सुनेंगे और इनकी फरमा बरदारी करेंगे. इवन दो अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु took all the worldly steps that were necessary to carry out his decision, he did not forget to invoke Allah subhanahu wa ta'ala for guidance and help. ये तो without doubt है कि ये कोई भी काम, ये सारे जो माशाल्लाह पूरे के पूरे जो सहाबास थे, ये लोग without seeking Allah's help and guidance नहीं करते थे. तो definitely humanly तौर पे जो करना था दुनियावी तौर से उन्होंने वो सारे steps भी किए और Allah से भी मदद मांगी, Allah से भी guidance मांगा. It is related that during the final days of his illness, यानी उनके जो final days, जो उनकी वफात के दिन के करीब वाले जो दिन थे, जो उनकी बहुत तबीयत ज्यादा खराब हो रही थी, he said, oh Allah, I have appointed him without having been commanded to do so by your prophet. Still, all I desired through his appointment was to improve the situation of the people. Yani Nabi sallallahu alaihi wasallam ke taraf se unko koi koi ishara ya koi aisi wo nahi mili thi indication, aur lekin wo कर रहे हैं एंड ही इज जस्टिफाइंग इट कि ये सिचुएशन को इम्प्रूव करने के लिए ये जरूरी है. आई फियर दैट ट्रायल्स एंड ट्रिबुलेशंस वुड डिसेंड अपॉन देम एंड सो आई एग्जॉस्टेड ऑल ऑफ माय एफर्ट्स टू डू व्हाटएवर व्हाट इज इन देयर बेस्ट इंटरेस्ट. यानी जिस तरीके के फितना और ट्रिबुलेशन आजमाइशों की जो अभी दिख रही थी, इट वॉज स्टिल एट द होराइजन कि ये होना है अभी, तो वो कह रहे हैं मैंने अपनी हद तक जितना भी मैं एफर्ट्स लगा सकता था, आई हैव डन इट. दैट इज वाई आई हैव अपॉइंटेड द बेस्ट अमंग देम टू रूल ओवर देम. यानी इसीलिए इन सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए जो बेस्ट होना चाहिए था वो बंदे को अपॉइंट किया है इनके ऊपर. द वन अमंग देम हु मोस्ट डिजायर्स टू मेक देयर अफेयर्स अपराइट एंड करेक्ट, यानी ऐसा कोई जो इनके सारे मामलात को सीधे कर देगा, वैसी कुवत रखता हो. यू इंडीड नो वॉट हैज़ बीफॉलन मी फ्रॉम योर डिग्री, दैट इज दिस इलनेस एंड माई इमिनेंट डेथ. यानी अल्लाह नोज एवरीथिंग बट ही इज सी कैसे कैसे ये लोग सरगोशियाँ करते, कैसे अपने दिल की बात रखते थे, कैसे जस्टिफाई करते थे. अल्लाह नोज एवरीथिंग बट यू हैव टू पुट फोर्थ योर इंटेंशन. ठीक है ना, कितनी क्लैरिटी थी बात करने में. वो कहते हैं कि इनके मामलों को सुधारने के लिए कोई अपराइट और वो करेक्ट बंदा चाहिए एंड मेरी कंडीशन आप जानते हो, दैट थिंग हैज बिफॉलन मी. यानी कंप्लेन के लिहाज से नहीं, उनको सिकनेस आई है और उनको ही नोज वेरी वेल कि ये बीमारी की वजह से बहुत जल्द वो जिस तरीके से कमजोर होते जा रहे हैं उनकी मौत करीब है. तो वो भी ही इज नॉट कंप्लेनिंग इट, ही इज जस्ट एक्सप्रेसिंग इट कि यू नो वेरी वेल कि मेरे ऊपर क्या चल रहा है, मेरे ऊपर क्या अभी आजमाइश आ रही है. सो रिप्लेस मी विद अ गुड सक्सेसर फॉर दे आर योर स्लेव्स. और फिर दुआ कर रहे हैं अल्लाह से कि मेरे बाद एक सही सक्सेसर आ जाए आपके बंदों के लिए. तो यानी आप देखिए अप्रोच, the intention, the choice of words, it is very beautiful and this is how we have to have our relationship. Hame Allah subhanahu wa ta'ala ke saath is tarike ki relationship develop karni hai ki Allah knows everything yet we ask what we want, we explain our situation, we prove our justification. Yani ek hota hai na ki complete jaise for example the way you speak to your mom. ओके मॉम को काफ़ी सारी चीज़ों का पता होता है बट आप उनको राजी करने के लिए, उनको अपनी तरफ रखने के लिए, उनको अपने से कनेक्टेड रखने के लिए यू जस्ट टॉक टू हर सिमिलरली और उससे कई गुना ज़्यादा आपको स्ट्रॉन्गर रिलेशनशिप अल्लाह अज़्ज़ा वजल के साथ डेवलप करनी है. एंड कंटिन्यूसली फॉर एवरी थिंग बिगर से बिगर छोटी से छोटी अल्लाह से मांगें, दुआ करें, रजू करें, डिस्कस, टॉक, कनेक्ट एंड दैट इज़ द पॉइंट वेर यू विल फील दैट यस अल्हम्दुलिल्लाह I'm finding very good solutions and I'm content and I'm happy and I'm in peace. And with that, inshallah, I conclude today's session. Hum log kal inshallah continue karenge. If there is any question, you are free to ask. Otherwise, we will disconnect. Yes, Saida Samreen, you have anything? Saida, do you have any question?
Assalamualaikum. No, ma'am. ओके Actually, I lost connection, so I connected back. ओके नो प्रॉब्लम. सुभानक अल्लाहुम्म व बिहमदिक अशहद अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.